Welcome, address. I would like to request Senior Advisor MPS, Mr. Rajeshwar Dayalji, to please come here and give the opening remarks. Respected Dr. Manohar Prabhakarji, today's keynote speaker, Sri Ramesh Agarwalji, our guest of honor, Dr. Roland Schmidt, Dr. Sanjeev Hanover, Ms. Christina Kasper, Dr. Peter Guy, Daniel Riker, announce your name correctly. Daniel Riker, FN Kabir, and dear friends. Let me first of all extend a very warm welcome to all of you on behalf of FND Shepherd Stifter. It's really a great pleasure for us that we are associated with this Center for Journalism and Mass Communication for a long time now. It has been almost 15 years. And it's not only these workshops on rural journalism that we have organized with this, in collaboration with this department, there have been several seminars on different media issues that we have been having for the last 15 years. This rural journalism workshop, basically if we look at it, in the last 5 years, we have given training to something like 670 people, out of which there's a good distribution between males and females also. Out of 670, there have been 388 males and 282 females. I think it's a good achievement because the number of girls who have been participating and the number of women journalists who have been participating in the workshop is quite good. Well, friends, briefly, for those who are coming for this workshop today, the main objective of this workshop is twofold. One is to sensitize the students of final year postgraduate course in journalism about the need and significance of coverage of rural issues. They are going to become professional journalists within a month or so. They need to be sensitized to how important it is to give coverage to rural issues, development issues. And for those who have come from Dainik Bhaskar and they are working as rural reporters, their major complaint is that they do file stories, but the stories do not get published. We feel that if they are given certain training, some kind of skill in writing better stories, the probability of coverage of their stories will become higher. So these are the two main objectives of this workshop. Thank you so much, sir, for an audiovisual presentation based on the glimpses of the workshops held in this department by Center for Mass Communication, FPS, Vicky, and National Center of Goa. So let's have that presentation, a very short audiovisual presentation before us. Can we switch off the light, please? Thank you.
gleich vorweg sagen, ich bin sehr beeindruckt, in welcher Art und Weise ich hier durchgekommen bin. So herzlich mit Musik und Blumen gelangt, hat man mich bisher noch nicht gesehen. Journalists and dear students, it's a pleasure and a privilege for me to be here at the inauguration of a workshop for future journalists. I must say I've been very impressed by the very warm welcome with music and the flowers that we've received here today. We've not been welcomed like this at all in our trip so far. Das Zusammenwirken von Medien, Demokratie und Gesellschaft ist ein zentraler Arbeitsbereich bei uns in der öffentlichen Stiftung. Nicht nur in Indien, sondern auch in Deutschland und weltweit. Medienfreiheit und Medienvielfalt sind unverzichtbare Voraussetzungen für Meinungsbildung, Partizipation und Kontrolle in demokratischen Gesellschaften. Erst die ungehinderte Verfügbarkeit von Informationen und der freie Zugang zu ihnen schaffen die Bedingungen für die Verwirklichung des Rechts aller Bürger, einschließlich der Unterprivilegierten und Armen, Teilhabe an der Demokratie und für eine gerechte Entwicklung. The interaction between media, democratic institutions and society is one of the core areas of work for the Friedrich Ebert Foundation, not only in India, but in Germany and also across the world. Freedom of the press and pluralistic media are one of the key prerequisites for participation of people in a democratic, in a democracy, and for the checks and controls in a democratic process, so that everyone is able to participate in the fruits of democracy, which includes the people who are underprivileged and the poor, so that they too are able to enjoy and participate in democracy and the democratic process and enjoy the fruits of equity. Für die internationale Arbeit, Grundwerten der sozialen Demokratie aufbaut, hat die Schaffung der politischen und rechtlichen Rahmenbedingungen für eine ungehinderte Verfügbarkeit von Informationen und einen freien Zugang zu ihnen den gleichen Rang in der Demokratieförderung wie die Unterstützung der klassischen demokratischen Institutionen. Sie ist einer der Kernbereiche der Förderung von demokratischer Entwicklung in den Ländern, in denen wir mit demokratischen Kräften zusammenarbeiten. Nachrichten und Meinung sind mehr als ein Wirtschaftsgut. Daraus resultiert ein hohes öffentliches Interesse an Seriosität, Qualität und Verantwortung in der journalistischen Arbeit. In the international activities of the Friedrich Ebert Foundation, the creation of the legal and the political framework that will allow unrestricted access and free access to information is one of the very important features when we are promoting in all our partner countries. And the work for this is a very important aspect because we feel that it is something which is important for the fact that journalism must be of a serious nature, it must be reliable, there must be quality journalism, and that the journalism must be of a responsible nature. अपने प्रतिनिधियों के लिए कार्यशालाओं का इस तरीके के प्रोग्राम का आयोजन करते हैं, लेकिन मैंने महसूस किया कि पिछले 5 साल में जो इन कार्यशालाओं के दौरान जो भाग लेने से जो हमारे संवाद के मुद्दे पर आया है बहुत ही रिमार्केबल है। सबसे पहला फर्क जो मैंने महसूस किया उनकी सोच में एक बहुत बड़ा अंतर आया। अभी तक हम लोग जो भी कार्यशाला आयोजित करते थे उनके सेंटर पर जाकर या उनका जो भी इनकम सेंटर होता था, मान लीजिए कुछ गाँवों में जो लोग काम कर रहे हैं उनके आसपास के किसी एक दूरों में हम वो ऑर्गेनाइज कर लेते थे, तो वहाँ पर एक बहुत सीमित लोग उनको मिल पाते थे, बहुत सीमित उनको नॉलेज मिल पाती थी। हम भी जितना कुछ ले जा सकते थे अपने साथ वो ले जाके वहाँ बताने की कोशिश करते थे, लेकिन उनको जब जयपुर बुलाया गया यहाँ पर कई अलग अलग फील्ड्स के विशेषज्ञों को उनको सुनने का मौका मिला, कई विद्वानों को, मीडिया के विद्वानों को सुनने का मौका मिला, यूनिवर्सिटी के एटमोसफियर में इसी तरीके के और पढ़ने लिखने वालों के साथ चार दिन रहने का मौका मिला, तो मैंने महसूस किया कि सोच में बहुत व्यापक अंतर आया। यहाँ से लौटने के बाद हमारे बहुत सारे संवाददाताओं ने मुझसे इस बात के लिए कहा, क्योंकि मैं संयोग से दैनिक भास्कर में जो सेटेलाइट एरियाज हैं उन्हीं का काम कर देखता हूँ, तो किया जाए भास्कर में इन हाउस इस तरह की वर्कशॉप्स भी इस तरह की जाए,
हम लोगों ने आपको बहुत सारे वर्कशॉप आयोजित किए। Process of the journalist who joined these workshops. He is very much grateful to FES and to Center for Mass Communication, University of Rajasthan, to provide for providing such a nice platform to all the journalists to interact with the speakers and to share the thoughts. And he is very much grateful to FES for organizing such workshops. Now, I would like to request Dr. Manohar Tabhakar, former director of Public Relations. For the presidential address. Okay. A few words by way of presidential observations that me hasten to join myself in the words of welcome expressed by earlier speakers in honor of Dr. Roland, Secretary General, and his distinguished associates. Of the FES. Dear guests, may I tell you that the relationship between Germany and India, and particularly Jaipur, has been very, very long. And Mr. Rajeshwar Dayal, my great friend, has been instrumental in further strengthening those relations. You all must have heard the name of Max Müller, the great German Indologist who worked on Vedas. He, while was working on Vedas, he was in constant touch with Madhusudan Ojha of Jaipur, and you see, he took lot of information and he, in the interpretation of Vedas, he took considerable help from Mr. Madhusudan Ojha. One more gentleman, Klaus Bruhn. Klaus Bruhn was also a great German Indologist. Klaus Bruhn paid many visits to Rajasthan, and so much he was fascinated that ultimately he married a Jaipur girl, Katna Swarup. Dear guests, your visit, you see, has taken place at a time when the weather is fine and the environs are very fascinating. We are all in festive mood. In Rajasthan, the Holi festival has just gone, and the 15 days long festival of love, romance and deity Gangaur is already on, and it will culminate after a few days. So, your visit, I would say, has added great luster to these festivities. We feel that you have, by your visit, you have added greater color to our this festival. Okay. Ismat ji ka, unki puri team ka, ki ve yahan aaye aur FES ke sahyog se जो गतिविधियाँ यहाँ संचालित की जा रही है उनको आपने देखा और हमें प्रोत्साहित किया। मैं आभारी हूँ भाई ऐश्वर्य दयाल जी का, जैसा मैंने पूर्व में भी कहा कि उनकी सतत प्रेरणा, सहयोग और मार्गदर्शन हमें मिलता रहा इस प्रकार के वैचारिक आयोजनों के लिए। आदरणीय डॉक्टर मनोहर प्रभाकर जी का सानिध्य, आशीर्वाद शुरू से ही हमें प्रत्येक गतिविधि में रहा है। उनके प्रति भी अपने कृतज्ञता करता हूँ। भाई रमेश अग्रवाल जी से पिछले 3-4 वर्षों से एक सतत संवाद की स्थिति बनी, न सिर्फ इन कार्यशालाओं के माध्यम से बल्कि अनेक अकादमिक उपक्रमों को भी हमने साथ आगे बढ़ाया है। और एक उपलब्धि मेरे लिए भी ये रही कि उन्होंने इन आयोजनों के साथ जुड़ करके
समाचार परीक्षण नाम से किताब भी लिखी, समाचारों का कैसे एनालिसिस किया जाए। मुझे लगता है ये चीज़ें जो पत्रकार में विद्यार्थी आ रहे हैं जो सीखना चाहते हैं और जो स्ट्रिंगर से नए आ रहे हैं इस क्षेत्र के अंदर, उनके लिए भी एक आधारभूत ग्रंथ के रूप में वो काम करेगा। इस प्रकार से भाई रमेश अग्रवाल जी ने व्यावहारिक के साथ साथ जो एक सैद्धांतिक पुट दिया है इस पूरे आयोजन को, उसके लिए मैं उनके प्रति आभारी हूँ। मैं आभारी हूँ हमारे सारे विद्यार्थियों का जिनका सतत सहयोग इन आयोजनों में मिलता रहा है, हमारे जो और कॉलेजेस हैं इंस्टीट्यूशंस हैं जयपुर में काम कर रहे हैं जिनके मीडिया स्टूडेंट्स भी हमारे इन आयोजनों में आते रहे हैं और स्वयं भी लाभान्वित हुए हैं और हमारे इन आयोजनों को सफल बनाने में भी उनका सहयोग रहा है। स्टेट मेमोरियल कॉलेज, लिटरेट कॉलेज, करोड़िया कॉलेज, यहाँ के स्टूडेंट्स भी इस वर्कशॉप में हमारे साथ हैं और दैनिक भास्कर के प्रतिनिधि जैसा मैंने आपसे कहा कि शुरू से ही जुड़े हुए हैं इन्हीं सभी संस्थानों और मीडिया हाउसेस के प्रति मैं आभारी हूँ। इस पूरे फिल्म निर्माण में पूरी शूटिंग जो है ये हमारे विद्यार्थियों ने की, संसाधनों की अपनी सीमाएँ हैं, इन सीमाओं के बावजूद जो एक लघु प्रयत्न किया गया हमारे सारे विद्यार्थियों ने यहीं से चीज़ों को सीखा और एक व्यावहारिक प्रशिक्षण भी प्राप्त किया और जैसा कुछ कर पाए वो सब आपके सामने है, उनके प्रति आभारी हूँ। मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट जिनका ये कॉन्फ्रेंस हॉल है जो उन्होंने हमें उपलब्ध कराया अपनी सारी सुविधाओं का उपयोग करने की अनुमति दी, उनके प्रति भी मैं आभारी हूँ। एक बार खुशबू कपूर जो इसी विभाग के स्टूडेंट रही है या फिर स्कॉलर भी है और यहाँ से पढ़ने के बाद तो आज अनेक चैनल्स और रेडियो चैनल्स के साथ, रेडियो टीवी चैनल्स के साथ इसका जुड़ाव है और यहाँ आकर के इसके संचालन में उन्होंने सहयोग दिया, मैं आभारी हूँ और शुभकामनाएं भविष्य के लिए। और आप सभी बाहर स्वर्ण बाहर के लिए आमंत्रित हैं और उसमें नक्षत्र शुरू होगा तो आगे की जो गतिविधियाँ हैं अपने जो कार्यक्रम है उसकी सूचना प्रबंध नहीं देंगे, आप सभी चाय के लिए आमंत्रित हैं। Thank you.
पंचायत में थे, एक पंचायत उसमें फिर पूरा खाका सामने आ गया सारा का। मैं आपको बताता हूँ एक नमूने के तौर पर कुछ चीजें बता दूँ। जन सुनवाई की आखिरी कम है जन सुनवाई की, सोशल ऑडिट की कार्रवाई पहले होगी। जन सुनवाई मतलब ग्राम सभा के समक्ष जो निष्कर्ष निकले सारे रिकॉर्ड को देखने के बाद उन्हीं के पंचायत के उनके सामने प्रस्तुत करना, मतलब क्या क्या हुआ। बजट की सीमा नहीं है, ये माफा है ज्यादा, अगर मान लीजिए कोई निगरानी करने वाला नहीं है। सर वहाँ करीब 2.5 करोड़ रुपए काम सेंक्शन हुए नरेगा, 200 लोग रिकॉर्ड में रोजाना नरेगा में काम कर रहे हैं रिकॉर्ड में, और वहाँ मात्र 10 लोग काम कर रहे हैं। तो नहीं पकड़ा, पकड़ में आ जाएगी वो तो कहाँ है उनके सोशल मीडिया हुई नहीं ना। मैं ये कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ आपको, मैं मानता हूँ। अब आप सेक्स को अगर या तो ये कहते जैसे ही बच्चा हुआ हमें पहली चीज पता चली कि उसका क्या सेक्स है, और बाहर आके सूचना मिलती है अलग अलग कहने के एक्सप्रेशन में, आप भाषा की बात कर रहे हैं, कोई आप परिवार की रोशनी करने वाला, रोशनी देने वाला सूरज कह दिया, या सीधे शब्दों में कह दिया लड़की और लड़का, ये लिंग है। अभी जो आपने बोला मुझे सारी चीजें ममता, मेरे को लिखने की ना, अगर सम्मानजनक नहीं है तो आपको क्या है सामने आता है, गुंडा आया, कोई चाकू लिया आदमी आया, कुछ तो आएगा ना, वो इमेज क्या आती है सर, बारिश लड़का या आदमी, ये आप किसी आदमी को मिल रहे हैं, आप ऐसी जगह जा रहे हैं जहाँ पुरुष होने वाले हैं, तो आपके दिमाग में क्या चली आती है, मुखिया करणदार और सा, ये सीरियल देख रहे हैं तो आपको राजस्थानी आदमी की छवि कैसी बनेगी, अपेक्षित कर रहे हैं उस आदमी से। जब बच्चा जन्मा, मेरा सूरज जन्मा, ये मेरा वारिस जन्मा, क्योंकि हमारी अपेक्षा है उससे जुड़ी हुई है, तो ये सब चीजें क्या है, आपने आइडेंटिटी बताया पर ये वाला एरिया क्या है, ये तो समझ में आता है लड़का और लड़की, ये क्या है, हाँ जी गुण, ये गुण है, पहचान है, ये गुण है। और तो वास्तव में पढ़े लिखे वो लोग माने जाते हैं जो अपनी बात को कलम के माध्यम से कह भी सकें, क्योंकि कहते हैं 100 झक्या और 1 लिखिया। सुना आप लोगों ने ये बात, हम लोग यहां सुबह से लेकर शाम तक खूब सारी बातें करेंगे, लेकिन जब तक उनको उनका दस्तावेजीकरण नहीं कर दिया जाए, उनका डॉक्यूमेंटेशन नहीं कर दिया जाए, तब तक वो सारी बातें हवा में हैं। तो ये बातें हवा में ना रहे, जो कुछ भी हम सोचते हैं, जो कुछ भी हम समाज के लिए जरूरी या रचनात्मक कहना चाहते हैं, सकारात्मक कहना चाहते हैं, वो कहीं रिकॉर्ड हो, इसके लिए सबसे पहला माध्यम हमारे पास है प्रिंट, मुद्रित। और मुद्रित माध्यम में काम करने वाले लोगों के पास एक अच्छी जो कला होती है वो होती है अपनी बात को अच्छे तरीके से कहना, अपनी बात को, लंबी चौड़ी बात को बहुत ही कंसाइज करके, उसका संक्षिप्तीकरण करके, उसको सार रूप में अखबार में छपने के लिए प्रस्तुत कर देना। जब अपन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बात करते हैं, प्रिंट मीडिया की जो बात है वो एक पक्ष है, जब अपन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये जो फैकल्टी है राइटिंग की, ऐसा नहीं है कि इसकी जरूरत नहीं है, प्राय ऐसा मान लिया जाता है, अरे टीवी वालों को लिखने की या रेडियो वालों को लिखने की क्या जरूरत है, वो तो अपना अपनी अपने टैलेंट से काम चलाते हैं। मैं इसको ये कहूंगा कि अगर चीजों को लिखा नहीं गया तो टैलेंट की स्थिति बिना लगाम वाले घोड़े की हो जाती है, और बिना लगाम के घोड़ा कहां कैसे और कब जाएगा इसका कोई अंदाजा लगा सकता है। हम जितना लड़खड़ाए उतना संभल गए हैं, पहले तो खंडहर थे अब महल बन गए हैं, मौसम बदल रहे हैं ईमान बदल रहे हैं, तुम क्यों नहीं बदलते जब हम बदल गए हैं।
मैं मनोहर चौधरी दैनिक भास्कर से, हम आपको लेके आए हैं आज एक ऐसे गांव में जो कि आमेर पंचायत समिति का मानपुरा माचेड़ी गांव है। यहां पे 1996 में रिको द्वारा चमड़ा इकाइयों की स्थापना की गई थी जो कानपुर के बाद में सेकंड नंबर पे यहां आती हैं। लेकिन रिको प्रशासन और यहां के फैक्ट्री मालिकों की मिलीभगत देखिए आप कि पिछले 6 महीने से इकाइयाँ बंद पड़ी हैं कागज़ों में, लेकिन वे इकाइयाँ चल रही हैं और मिलीभगत का एक ये ज्वलंत उदाहरण है। मेरे पीछे आप ये इकाइयाँ देख रहे हैं और यहाँ के इकाइयों के द्वारा किए जा रहे प्रदूषण से यहाँ के ग्रामीण बहुत ही ज़्यादा त्रस्त हैं। डॉक्टर रूपा मंगलानी, श्याम आचार्य, सुरेंद्र कटारिया जी ने बताया कि मीडिया के द्वारा हम समाज के अंदर, राजनीति के अंदर, किसी भी तरह के फील्ड के अंदर जो गतिविधियाँ हो रही है उनको हम जान सकते हैं। नियम कायदों कानून के द्वारा हम उनको आम जन तक, ग्रामीण क्षेत्र तक लोगों को अवगत करवा सकते हैं, ऐसा कुछ उन्होंने बताया। लेकिन ये उस चीज़ सिक्के का पहला पहलू था। दूसरा पहलू, कुछ और वक्ता भी थे, डॉक्टर सोमदेव, जिन्होंने बताया कि प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर हमें ऐसी चीज़ों का भी अनुभव करना पड़ सकता है कि राजनीतिक प्रेशर भी हमारे ऊपर बन सकता है, बहुत सी दूसरी चीज़ें हैं जिनका हमें सामना भी करना पड़ सकता है। मैं कहना चाहूँगा, कहने को तो साथ दुनिया चलती है लेकिन पीछे मुड़ के देखो एक भी नज़र नहीं आता। डॉक्टर भानाव जी ने भी हमें बताया कि जो चीज़ तुम्हें दिख रही है उसके बारे में लिखो, उसके बारे में पढ़ो और उसके बारे में लोगों को समझाओ, चाहे ग्रामीण पत्रकारिता का ही क्षेत्र क्यों ना हो। भानाव जी ने यह भी बताया कि नज़र में बात होनी चाहिए, देखने वाले को तो कीचड़ में भी कमल नज़र आता है वरना किसी को चांद में भी दाग नज़र आता है, नज़र नज़र की बात होती है। तो स्टैनली मेमोरियल कॉलेज से मैं अपने अनुभव आप सबके सामने, आप सभी दर्शकों के सामने अनुभव बांटना चाहती हूँ। राजस्थान विश्वविद्यालय में कार्यशाला का आयोजन किया गया जिसमें मैंने बहुत कुछ सीखा यहाँ पर आकर। बजट के बारे में रमेश अग्रवाल जी सर ने खूब अच्छा बताया कि अजनबी की नज़र से देखना चाहिए एक रिपोर्टर को, किस तरह से सोच बदलनी चाहिए। और यहाँ पर आकर मतलब ज्ञान में तो वृद्धि हुई, उसके साथ साथ ही एक सोच मिली। यहाँ पे हमें बहुत कुछ जानने को मिला, जैसे कि रूरल डेवलपमेंट में काफ़ी कुछ बताया गया है। गांव में जाके आज कोई भी पत्रकार वहाँ की व्यवस्था के बारे में सब कुछ कह देता है लेकिन वहाँ कुछ करना नहीं चाहता। लेकिन यहाँ आके हमें पता चला है कि वहाँ पे हमें लोगों को कैसे जागरूक किया जा सकता है। मैं अंकिता शर्मा, कनोडिया कॉलेज से, इस वर्कशॉप के माध्यम से हमें पत्रकारिता और ग्रामीण विकास का पता, महत्वपूर्ण पता चला है। ग्रामीण विकास के लिए पत्रकारिता कितनी ज़रूरी है, साथ ही पत्रकारों और छात्र छात्राओं को इस कार्यशाला में बजट, नरेगा और RTI जैसे विषयों से अवगत कराया गया। साथ ही इन विषयों पर हमें काफ़ी कुछ जानने का मौका मिला। धन्यवाद। मीडिया पर्सन होने के नाते, एक पत्रकार होने के नाते, उन समस्याओं को कैसे दूर कर सकते हैं, कैसे उनके विरुद्ध लड़ाई लड़ सकते हैं, हम कैसे हमारे कलम और हमारी आवाज़ को उन लोगों के लिए उठा सकते हैं जो लोग इन समस्याओं से त्रस्त हैं, दुखी हैं, जो बोल नहीं सकते। आप लोग 5 दिन किसी तरह से एंजॉय करें और साथ साथ कुछ सीख करके भी जाएं। और जैसा मैंने पहले दिन भी कहा था कि अखबार का जुड़ना इस कार्यशाला के साथ बड़ा हमारे लिए महत्वपूर्ण उपलब्धि थी और कम से कम इन कार्यशालाओं की सेंसिटिविटी बढ़ती है इससे। अक्सर एक विवाद रहता है, अनिल जी ने इसमें व्याख्यान में 2-3 बार कहा, छोटे से कुछ नहीं होता, व्यावहारिक कार्य महत्वपूर्ण है। अक्सर होता यह है कि जो समाचार पत्र के अंदर बैठे हैं या मीडिया के अंदर हैं वो प्राय हमारी आलोचना करते हैं, हमारी मतलब मीडिया एजुकेशन की, ये सब थ्योरी है, इससे क्या फायदा, क्या है। हम लोग जो बाहर हैं वो उधर की आलोचना करते हैं कि वहाँ क्या लिखा जा रहा है, क्या लिखा जा रहा है, कैसे क्या हो रहा है। तो आलोचना करना तो बड़ा सरल है, सहज है ना। किसी ने चित्र बनाया और कहा कि इसमें गलतियाँ निकाली, 50 गलतियाँ निकाल दी। चित्रकार ने कहा कि ये चित्र है, इसमें जो गलतियां हैं उसको ठीक कर दीजिए, ये भी जाना नहीं आया। तो अपन बजाय 2 खेमे बना करके बात करें, जब व्यापक सामाजिक हितों की बात कर रहे हैं, गुणवत्ता की बात कर रहे हैं, तो मेरा शुरू से ये मानना रहा है, सर 82 से पत्रकारिता शिक्षण से जुड़ा हुआ हूँ,
बजाय इस तरह के खेमे बना करके आरोप प्रत्यारोप करें, उससे कोई समाज हित होने वाले नहीं है। जब तक दोनों एक साथ जुड़ेंगे नहीं, तब तक वास्तव में जो हम काम करना चाहते हैं वो नहीं हो पाएंगे। इसलिए मेरी शुरू से कोशिश यही है, मेरी सीमाओं में जितना संभव हो सकता है सैद्धांतिक बात भी की जाए और व्यावहारिक बात भी की जाए। इसलिए इस तरह के आयोजनों में अपने जहाँ तक मेरे संपर्क रहे, मेरा प्रयत्न रहा कि प्रोफेशनल्स को जोड़ा जाए। मुझे याद है वो अप्रैल 2005 की पहली कार्यशाला जब आयोजित की गई थी, तब शायद इतनी परेशान में किसी कार्यशाला में नहीं रहा हूँगा, किसी सेमिनार में नहीं रहा, तब उस दिन रहा, उस समय रहा। पहला तो जैसे मैंने कहा कि टेंशन ये था, पत्रकारों का आचार्य जी ने भी इसकी संकेत किया था कि ईगो इतना ज़्यादा होता है, सामान जो मान के चलते हमें सब कुछ आता है, क्या सिखाया जाए। ऐसे दौर में पत्रकारों को एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, तीन दिन नहीं, चार दिन नहीं, पांच दिन तक सुबह 10 से 5 यहाँ बिठाना, ये अपने आप में मेरे लिए चुनौती थी। और फिर सिखाना उनको, ज्ञान देना, और उस समय तो कोई अखबार भी मेरे साथ नहीं था। मैंने जो पत्रकार संगठन थे उनसे कुछ कोशिश की, ऑल इंडिया स्मॉल न्यूज़पेपर एसोसिएशन, मेरे मित्र ऑफिस बिरस थे, उनको मैंने कहा, कुछ व्यक्तिगत मित्रों को, क्योंकि जस्टिफिकेशन तभी था इसका जो मेरी बात इनिशियली एफएस से हुई थी, उसमें उनका तो केवल पत्रकारों के लिए था। मैंने उनसे कहा कि आप इसको कॉम्बिनेशन रखिए, जर्नलिस्ट भी हों और जर्नलिज्म के स्टूडेंट्स भी, तो करीब करीब 50-50 का रेशियो रहे। तो इस तरह की हमारी प्रारंभिक बातचीत थी। तो खैर, जैसे जैसे पहली उस कार्यशाला में पत्रकार भी इकट्ठे किए और विद्यार्थी भी थे, और उस पहली कार्यशाला में बीएम शर्मा जी, मुझे पता नहीं आप इसका नाम जानते होगा, दैनिक साझा ज्योति दर्पण के संपादक हैं और प्रेस काउंसिल के मेंबर भी रहे, मेरे बड़े अच्छे मित्र हैं, उनसे उनके भी दो संवाददाता इस कार्यशाला में हुए, और उन्होंने इतनी सदाशयता बरती, हर एक मुझे बड़ा सपोर्ट किया, फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया मेरे सेमिनार से कई बार। उन्होंने बीएम शर्मा जी ने कहा कि आपके इस कार्यशाला पर हम पूरा एक न्यूज हमारा जो अखबार है उसका पूरा इशू निकाल देंगे। पहला इशू सांझ ज्योति दर्पण में ग्रामीण पत्रकारिता पर केंद्रित करके निकाला था। इसी बीच राजेंद्र वोड़ा जी जो भास्कर के संपादक थे एक समय में, आप सब जानते होंगे जो पुराने लोग हैं, और एक हरिमोहन जी शर्मा, वो ग्वालियर से यहाँ आए जयपुर, कोचिंग जयपुर हुआ, और कुछ अकादमिक इंटरेस्ट के थे हरिमोहन जी, वोड़ा जी उनको लेके मेरे घर पे आते हैं। मेरा अपना बहुत एक विशाल पुस्तकालय है जो मैंने अपने पेरेंट्स की मेमोरी में बनाया था, 13,000 किताबें मेरे व्यक्ति के संग्रह में, वोड़ा जी को दिखाने के लिए लाया। वहाँ इस कार्यशाला की बात चली, हरिमोहन जी ने प्रस्ताव किया कि आप क्यों परेशान होते हैं, भास्कर आपके साथ, और उन्होंने ये कहा कि हमारे कार्यशाला में 12, 13, 14, 15 पत्रकार जो सिंगर्स हैं, और उसमें उनका ये भी था, मेरे ख्याल आपने जर्नलिज्म डिग्री तो किसी ने नहीं लिया, दूसरा आपने ये रखा कि जिनके पास फॉर्मल डिग्री नहीं होगी पत्रकारिता, उनको हम इस कार्यशाला के साथ जोड़ेंगे, और इस कार्यशाला के साथ एक नीतिगत आधार पर तैयारी होगी। एक सुझाव आया था अभी, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स पर कार्यशाला क्यों नहीं हो, और उन्हीं संपादक जिससे मैं नाम रिपीट नहीं करूँगा, कुछ को याद होगा कुछ नहीं याद होगा, समझ वाले समझ जाएंगे, नहीं समझ नहीं समझ जो आपने कहा था कि बात करना उनके लिए मुश्किल था, और शायद हिटलर से तुलना की थी आपने, यानी किसी पता नहीं हुआ, तो उनसे वास्तव में जाने के बाद करने के बाद लगता था कि हम आए क्यों, यहाँ बात क्यों की है। और मेरे साथ देखिए दयाल साहब, कई लोग तो उनको भी लेके गया था, लेकिन बड़ा एक अजीब सी अनुभूति हमारी नहीं, लेकिन जो भी रहा उस दौर में ये बात थी कि हम उसको जिला स्तर पर ले जाए। वहाँ दो परेशानियाँ, पहला इस तरह के अरेंजमेंट्स क्या वहाँ पॉसिबल होंगे नहीं होंगे, नंबर टू इतने एक्सपर्ट्स वहाँ काम मिले, यहाँ तो आज मेरे पास एक नहीं है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, विकल्प मेरे पास बहुत सारे हैं। वहाँ लोगों को यहाँ से रोज ले जाना, रोज भेजना, और मैं वहाँ रहकर के सारी चीज़ों को कोऑर्डिनेट करना, ये व्यवहारिक नहीं है। दूसरा, बाहर के फिर जो एक्सपेंसिस इतने हो जाएंगे उससे कौन बियर करेगा, या तो भास्कर सपोर्ट करे या कोई दूसरा अखबार सपोर्ट करे कि साहब पार्टी ठहरा खर्चा हम करते हैं, फलाना हम करते हैं, एक्सपर्ट्स को रोज गाड़ियों में ले जाना, ये जो आपका टैक्सी का खर्चा है ये है, तो वो थोड़ा सा लगा अब यहाँ, बाकी ये बात आई थी। और एक तो सेमिनार बाहर भी किए मैंने, 2 दिन का सेमिनार कम्युनिटी रेडियो को हमने लास्ट ईयर जोधपुर में किया, एक सेमिनार उदयपुर में भी किया, ये कोशिश बराबर रही है, और ये विचार हमारे दिमाग में जरूर है, करें इस तरह संभाल, लेकिन जब तक वो उस तरह का सपोर्ट नहीं मिला, उतने समय बात हुई थी वहाँ, लेकिन वो बात आगे बढ़ नहीं पाई। फिर कुछ उस तरह का रहा कि दो कार्यशालाओं में आपका सहयोग मिला भी नहीं, भास्कर आए भी नहीं थे उसमें, एक या दो कार्यशालाओं में,